गुड मॉर्निंग गाइस। यह है लेथ मशीन। इससे कटिंग, ड्रिलिंग, मिलिंग, बोरिंग और स्पिन, पिचिंग, ग्लूइंग और रनिंग भी किया जाता है। यह है हेड स्टॉक, यह है टूल पोस्ट, यह हेड स्टॉक सॉरी ये टूल पोस्ट नहीं, टूल पोस्ट ये है। यह है गियर बॉक्स, यह है फीड बॉक्स। ये होता है अंदर में जो रहता है, ये स्पिंडल है, ये चक है, और जो ये जबड़ा निकला हुआ है गुटका बोलते हैं इसको, जॉब भी बोलते हैं। यह स्टार्टर है, इसी से ऑन ऑफ स्विच होता है। और यह है टूल पोस्ट, इसी में टूल फिट किया जाता है। सिंगल कटिंग टूल फिट किया जाता है, डबल कटिंग टूल फिट किया जाता है। और यह है कंपाउंड स्लाइड, इसे स्लाइड करके आगे लाया जाता है। ये क्रॉस हैंडल है, इससे क्रॉस स्लाइड होता है। ये लॉन्गिट्यूडिनल हैंडल है, ये एप्रॉन है, ये जो बीच में दिख रहा है खाली जगह, ये एप्रॉन है। और ये हाफ नेट होता है, जिससे थ्रेड कटिंग किया जाता है। और यह है टेल स्टॉक, ये इससे मेजरिंग करने के लिए बीच में हॉल या कुछ पकड़ने के लिए इसे उपयोग किया जाता है। और ये जो रॉड दिख रहा है, ये है लीड स्क्रू, और ये नीचे वाला जो रॉड है, ये है फीड रॉड। और जो ये रेक जिसे गत्ते कटे दिख रहे हैं, ये है रेक, और जिसमें स्लाइड करती है, ये हमारी कंपाउंड स्लाइड। और उसके बाद लॉन्गिट्यूडिनल स्लाइड जो स्लाइड करती है, इसे वो बोलते हैं बेड, कॉम्बिनेशन बेड बोलते हैं। ये जो दिख रहा है, यह है इसको बोलते हैं सरफेस गेज, क्योंकि जिस जॉब में इसमें लगाते हैं जॉब को, उसे सरफेस करने के लिए कि कितने मात्रा में सही है या नहीं है, इसके लिए उपयोग किया जाता है। ये है रेक, ट्रे बोलते हैं, रेक भी बोलते हैं। और यह है सेफ्टी गार्ड, जिससे जो इससे कटिंग होता है उससे जाके रुकता है। और ये जो खड़ा है, ये है लेग। यही है लेथ मशीन का पार्ट्स। और पूरी जानकारी के लिए मेरे YouTube चैनल में दिया गया है, इसे सब्सक्राइब